हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका फार्मेसी ट्यूटोरियल के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग बात करेंगे झंडू कफ सिरप के बारे में, जो कि कोल्ड और कफ को रिलीफ पहुंचाता है। ठीक है, ये झंडू कंपनी बनाती है इस कफ सिरप को, आयुर्वेदिक कफ सिरप है ये। आगे हम जानकारी देखते हैं। तो झंडू कफ सिरप जो है ये 16 आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से मिलकर बना है और शक्ति से भरपूर है, जो सभी प्रकार की खांसी से जल्दी और लंबे समय तक राहत देता है। इसका अनूठा गैर नींद वाला सूत्र आपको बिना नींद के तुरंत राहत देता है। जो इसके अंदर फॉर्मूला है वो ऐड किया है इसके अंदर, तो उससे नींद नहीं आती। अधिकतर क्या होता है, जो कफ सिरप्स होते हैं उनको लेने के बाद मैक्सिमम लोगों को नींद आती है, मगर इसको लेने के बाद नींद नहीं आएगी। ठीक है, ये आपको रिलीफ करेगा बिना नींद के। अब प्रमुख लाभ क्या है, ये सभी प्रकार की खांसी के लिए उपयोगी है। इसका एक गैर नींद वाला सूत्र है। यह त्वरित और लंबे समय तक चलने वाली राहत प्रदान करता है। यह सभी प्रकार की खांसी के लिए उपयोगी है। इसका एक गैर नींद वाला सूत्र है। ठीक है, इस्तेमाल के लिए निर्देश। ठीक है, 1 या 2 चम्मच दिन में 3 या 4 बार या चिकित्सक के निर्देश अनुसार लें। मगर मैं आपको वीडियो के एंड में बता रहा हूँ कि बिना डॉक्टर की सलाह के आपको ये कफ सिरप नहीं लेना है। बिना डॉक्टर की सलाह के आप कफ सिरप लेंगे तो अगर आपको कुछ होता है तो ये आप ही की जवाबदारी है। तो बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।